दोस्तों आओ झूमे गाए में आपका स्वागत है। अपने साथी को खर्राटे लेने से कैसे रोकें, ये आज का विषय है। किसी साथी में खर्राटों को संबोधित करना एक संवेदनशील मुद्दा हो सकता है, लेकिन एक विचारशील दृष्टिकोण के साथ आप समाधान खोजने के लिए मिलकर काम कर सकते हैं, जो खर्राटों को कम करने या ख़त्म करने में मदद कर सकते हैं। खर्राटों को संबोधित करने में अंतर्निहित कारणों को समझना और जीवन शैली में बदलाव, पर्यावरणीय समायोजन और संभावित चिकित्सा हस्तक्षेपों के संयोजन को लागू करना शामिल है। अपने साथी के साथ खुला संचार और सहायक सहयोग प्रभावी समाधान खोजने और आपकी और अपने साथी दोनों की नींद की गुणवत्ता में सुधार करने के लिए महत्वपूर्ण है। तो आइए जानते हैं इस समस्या के समाधान के लिए कुछ रणनीतियां और सुझाव जो हो सकते हैं। सबसे पहला, कारण को समझें। स्वास्थ्य जांच और चिकित्सा मूल्यांकन जरूरी है। अपने साथी को ये निर्धारित करने के लिए किसी स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर को देखने के लिए प्रोत्साहित करें कि ये खर्राटे किसी चिकित्सीय स्थिति जैसे स्लीप एपनिया, नाक की भीड़ या एलर्जी के कारण हो सकती है। जीवन शैली जैसे कारकों को पहचानें। खर्राटे शराब सेवन, धूम्रपान, वजन बढ़ना या सोने की स्थिति जैसे कारकों से प्रभावित हो सकते हैं। इन्हें पहचानने से प्रभावी समाधान खोजने में मदद मिल सकती है। तो दोस्तों, अगली रणनीति क्या हो सकती है, जो जीवन शैली और व्यवहार परिवर्तन है। सोने की स्थिति बदलें, करवट लेकर सोएं। पीठ के बल सोने पर अक्सर खर्राटे आते हैं। अपने पार्टनर को करवट लेकर सोने के लिए प्रोत्साहित करें। आप किसी को करवट लेकर सोने की स्थिति में रखने के लिए डिज़ाइन किए गए विशेष तकियों या उपकरणों का उपयोग कर सकते हैं। इसमें एक और बिंदु है जो आपको मदद कर सकते हैं, वह स्वस्थ वजन बनाए रखना, जिसमें वजन प्रबंधन महत्वपूर्ण है। अतिरिक्त वजन, विशेष रूप से गर्दन के आसपास, खर्राटों में योगदान कर सकता है। स्वस्थ वजन बनाए रखने या प्राप्त करने के लिए स्वस्थ आहार और नियमित व्यायाम को प्रोत्साहित करें। अगली रणनीति जो हो सकती है वो है शराब और शामक पदार्थों से बचें, यानी कि सेवन कम करें। शराब और शामक दवाइयाँ गले की मांसपेशियों को आराम देती हैं, जिससे खर्राटे बढ़ सकते हैं। अपने साथी को इन पदार्थों के सेवन से बचने के लिए प्रोत्साहित करें, खासकर सोने से पहले। अगली जो रणनीति हो सकती है वो धूम्रपान छोड़ने या धूम्रपान को बंद करना। धूम्रपान वायु मार्ग को परेशान करता है और खर्राटे का कारण बन सकता है। यदि आपका साथी धूम्रपान करता है तो उसे धूम्रपान छोड़ने में सहायता करें। एक और रणनीति जो हो सकती है वो है नींद के माहौल में सुधार करें। नियमित नींद का शेड्यूल बनाए रखें, यानी कि लगातार अपनी दिनचर्या को ठीक रखें, क्योंकि सुसंगत नींद पैटर्न स्थापित करने के लिए हर दिन एक ही समय पर बिस्तर पर जाएं और जागें। एक और विशेष जो रणनीति हो सकती है वो है आरामदायक नींद का माहौल बनाएं, यानी कि वायु की गुणवत्ता ठीक रहे। यदि शुष्क हवा की समस्या है तो ह्यूमिडिफायर का उपयोग करें। ये नाक के मार्ग को नम रखने और खर्राटों को कम करने में मदद कर सकता है। अगली रणनीति जो हो सकती है वो है बिस्तर के सिर को ऊपर उठाएं, यानी कि सोने की स्थिति। बिस्तर के सिरहाने को कुछ इंच ऊपर उठाने से वायु मार्ग को खुला रखकर खर्राटों को कम करने में मदद मिल सकती है। अगली रणनीति जो है वो हो सकती है नाक और गले की देखभाल, यानी कि नाक की भीड़ का पता, जिसमें
नेजल स्प्रे या स्प्रे हो सकते हैं। नाक के मार्ग को खुला रखना और वायु प्रवाह में सुधार करने के लिए नेजल स्ट्रिप्स या डिकंजस्टर स्प्रे का उपयोग करें। अगली रणनीति जिसमें गले का व्यायाम, मजबूत बनाने वाले व्यायाम। कुछ व्यायाम गले की मांसपेशियों को मजबूत करने और खराटों को कम करने में मदद कर सकते हैं। उदाहरण में गायन, वायु वाद्य यंत्र बजाना या विशिष्ट गले के व्यायाम शामिल हैं। एक और महत्वपूर्ण योजना जो हो सकती है वो है जल योजना यानी हाइड्रेशन। हाइड्रेट रहें, पूरे दिन खूब सारा पानी पिएं। उचित जल योजन गले के ऊतकों को शुष्क और चिड़चिड़ा होने से बचाने में मदद कर सकते हैं। आगे जो रणनीति हो सकती है वो है खराटे रोगी उपकरणों का उपयोग, जो आप किसी चिकित्सक की सलाह से ही लें। मुखपत्र दंत चिकित्सा उपकरण। खराटे रोगी माउथपीस या मेडुबुलर एडवांस डिवाइस MAD जबड़े और जीभ की स्थिति को समायोजित करके वायु मार्ग को खुला रखने में मदद कर सकता है। खराटों या स्लीप एपनिया के गंभीर मामलों के लिए CPAP मशीनों की सिफारिश की जा सकती है। ये नींद के दौरान वायु मार्ग को खुला रखने में मदद कर सकता है। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हुए एक पेशेवर मदद जिसमें नींद विशेषज्ञ से परामर्श लिया जा सकता है। यदि विभिन्न तरीकों को आजमाने के बावजूद खराटे आते रहते हैं तो एक नींद विशेषज्ञ स्लीप एपनिया जैसे अंतर्निहित समस्याओं का निदान करने के लिए नींद का अध्ययन कर सकता है। इसमें एक विकल्प चिकित्सकीय इलाज भी हो सकता है, जिसमें सर्जिकल विकल्प भी हो सकता है। कुछ मामलों में गले या नाक मार्ग में संरचनात्मक मुद्दों को संबोधित करने के लिए सर्जरी पर विचार किया जा सकता है, जो खराटों में योगदान करते हैं, लेकिन ये किसी विशेषज्ञ से सलाह लेने के बाद ही किया जा सकता है। और सबसे अच्छा जो विकल्प हो सकता है वो है संवाद करें और समर्थन करें, यानी कि खुला संवाद जिसमें मुद्दों पर चर्चा करें। खराटों के विषय पर संवेदनशीलता और समझदारी से विचार करें। दोषारोपण करने के बजाय मिलकर समाधान खोजने पर ध्यान दें। और आखिर में जो इस समस्या का जो है समाधान सहायता प्रदान करने से ही हो सकता है, जिससे जो है ज़रूरतमंद को प्रोत्साहन देके, जिसमें जीवन शैली में बदलाव लाने और चिकित्सीय सलाह लेने में अपने साथी का समर्थन करें। एक टीम के रूप में मिलकर काम करने से बेहतर परिणाम मिल सकते हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ अपने साथी को खराटे लेने से कैसे रोके इस विषय की हम समाप्ति करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।